झारखंड के हजारीबाग में एक साधारण सा पीएम आवास निर्माण अचानक इतिहास के पन्ने खुल गया। जेसीबी से मिट्टी खोदते वक्त ऐसी टन की आवाज आई जिसने सबको चौंका दिया। जब मिट्टी हटाई गई तो भगवान शिव पार्वती की उमा महेश्वर की प्राचीन प्रतिमा सामने थी। यह खोज न सिर्फ गांव बल्कि पूरे इलाके के लिए गौरव का विषय बन गई है और एक बार फिर हजारीबाग की ऐतिहासिक विरासत पर रोशनी डाल गई है। मिट्टी के नीचे से भगवान शिव और माता पार्वती की दिव्य जोड़ी उमा महेश्वर की सुंदर और सुस्पष्ट प्रतिमा प्रकट हुई। देखते ही देखते यह खबर गांव से निकलकर आसपास के इलाकों में फैल गई। लोगों की भीड़ मौके पर जुटने लगी और माहौल पूरी तरह आस्था और उत्सुकता से भर गया। ग्रामीणों का कहना है कि उन्होंने पहले कभी इतनी स्पष्ट और सुरक्षित हालत में कोई प्राचीन मूर्ति नहीं देखी। मूर्ति मिलने की सूचना मिलते ही प्रसिद्ध पुरातत्व विशेषज्ञ डॉक्टर नीरज मिश्रा रांची यूनिट को जानकारी दी गई। मौके पर पहुंचकर उन्होंने प्रतिमा का गहन अध्ययन किया। डॉक्टर मिश्रा के अनुसार यह मूर्ति पाल वंशकाल की है, जो लगभग 9वीं से 10वीं शताब्दी की मानी जाती है। उन्होंने बताया कि इस तरह की उमा महेश्वर प्रतिमाएं उस दौर में बेहद कम मिलती हैं और यह खोज ऐतिहासिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। मूर्ति मिलने के बाद पूरे गांव में खुशी और गर्व का माहौल है। धनवा देवी ने फिलहाल इस प्रतिमा को अपने घर में सुरक्षित रखा है। गांव में पूजा पाठ शुरू हो चुका है और आसपास के लोग दर्शन के लिए लगातार पहुंच रहे हैं। बुजुर्गों का कहना है कि यह गांव के लिए सौभाग्य की बात है कि इतनी प्राचीन और पवित्र धरोहर उनके बीच प्रकट हुई है। ग्रामीणों ने अब एक स्वर में मांग उठाई है कि यहाँ एक मंदिर का निर्माण कराया जाए और विधिवत प्राण प्रतिष्ठा की जाए। लोगों का मानना है कि इससे न सिर्फ गांव की धार्मिक पहचान मजबूत होगी, बल्कि इलाके में सांस्कृतिक और ऐतिहासिक पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। हजारीबाग वैसे भी पुरातात्विक दृष्टि से समृद्ध माना जाता है। इससे पहले छड़वा डैम और बहुरनपुर इलाके में भी प्राचीन अवशेष मिल चुके हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि यह पूरा क्षेत्र इतिहास की परतों को अपने भीतर समेटे हुए है, जिन्हें अभी पूरी तरह खोजा जाना बाकी है। अब सबकी नज़र सरकार और प्रशासन पर टिकी है। अगर इन धरोहरों का सही तरीके से संरक्षण किया जाए तो हजारीबाग न सिर्फ झारखंड बल्कि पूरे देश के लिए एक महत्वपूर्ण पुरातात्विक केंद्र बन सकता है। मिट्टी से निकली यह प्रतिमा सिर्फ एक मूर्ति नहीं, बल्कि भारत के प्राचीन इतिहास की नई सांस है।